अभी अपने पास खुला हुआ है फीट का 1.3 लीटर इंजन। इसको अपन देखेंगे इसमें जो जो पार्ट लगता है नॉर्मल। फर्स्ट जो टाइमिंग के रिलेटेड है, ये अपनी टाइमिंग चेंज हो चुकी, सेकंड स्लाइडर हो चुके दोनों, इसके साथ में ऑटो टेस्टर लगा हुआ है। थर्ड पार्ट इसका अपन कैम स्पॉकेट है। फोर्थ नंबर क्रिंकशाफ्ट स्पॉकेट है। अच्छा, टाइमिंग के लिए अपन चेक करेंगे तो इसमें ऊपर से टाइमिंग लॉक करने के लिए अपने पास कैम पुलर है उसके अलावा अपने पास अभी गियर बॉक्स डाउन कंडीशन में, तो अपने को फाइव लॉक करने के लिए यहाँ पे लॉक कर रखा अपन ने। पिस्टन चारों सेंटर पोजीशन पे रहेंगे।